काफी समय के बाद मार्शल ने अपना लाइनअप चेंज करके निकाला है वन ऑफ द बिगेस्ट पार्टी स्पीकर, मार्शल ब्रोमले 750। ये 500 वॉट का पार्टी स्पीकर आपकी सारी पार्टी नीड के लिए सफिशिएंट है। आप इसमें गिटार, माइक, सिंथेसाइजर जो चाहे वो कनेक्ट कर सकते हैं। 2 XLR इनपुट इसमें दिए हुए हैं, प्लस 40 घंटे का बैटरी बैकअप। एक बार चार्ज करने के बाद 40 घंटे तक आप इसको यूज कर सकते हैं। और यही नहीं, इसमें DMX स्टेज लाइटिंग भी दी हुई है। इसका मतलब आपके म्यूजिक के हिसाब से इसकी लाइट्स चेंज होंगी। और इतना सब होने के बाद ये स्प्लैश एंड डर्ट रेजिस्टेंस भी है। मतलब आप इसको रोड ट्रिप्स पे कहीं भी ले जा सकते हैं और थोड़े बहुत धूल या पानी वगैरह से इसको कुछ भी नहीं होगा। और इजी कैरी करने के लिए इसमें व्हील्स भी दिए हुए हैं और साइड में 2 हैंडल्स भी दिए हुए हैं, तो कैरी करना अब और भी आसान। तो चलिए लेट्स अनबॉक्स इट एंड सी हाउ इट इज। After unboxing, this is the final look of Marshall Bromley 750. The design is retro, as going with the Marshall's look. There's a trolley on behind. You can carry it easily. There are 2 handles right over here. अगर बटन की बात करें तो सबसे पहले वॉल्यूम है, ट्रेबल है एंड बेस है, जस्ट लाइक ऑल द मार्शल स्पीकर्स। यू कैन कंट्रोल योर वॉल्यूम, बेस एंड ट्रेबल जस्ट फ्रॉम हियर। और सबसे खास बात, इसमें मिक्सर की कोई जरूरत नहीं है। इसमें मिक्सर इनबिल्ड है। आप एको, डिले, रिवर्ब सब इसी से कंट्रोल कर सकते हैं यहाँ से। प्लस माइक 1 और 2 दोनों की वॉल्यूम यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। और सबसे बेस्ट फीचर ऑफ दिस स्पीकर, साउंड कैरेक्टर, नॉट लाउडनेस बट कैरेक्टर, जो कि सबसे बेस्ट फीचर है, जो आपको यूज करके दिखाऊंगा मैं कैसे काम करता है। और सबसे आखिरी में है इसकी लाइट्स, जो कि 3 सेट्स है। अलग अलग लाइट आप चेंज कर सकते हैं। द फाइनल सेट इज द सेट जिसमें लाइट डांसेस विद द म्यूजिक। लेट मी शो यू। So as you can see, Marshall Bromley 750 is full of fun. गाना गा के मजा आ गया। Marshall Bromley 750 is the best karaoke party speaker that you can go for in the market right now. इसका bass, vocal and everything was so clear. ऐसा लगा ही नहीं कि सब आवाजें छोटे से स्पीकर में से आ रही थी। And while singing, it was so fun. You can connect this to your TV and enjoy karaoke. The lyrics will be on your screen, but the sound will be on the speaker. अभी ये speaker सिर्फ 1,10,000 rupees का है, and if you're going through this video, there is an offer in the description. Use coupon code ORDER5000 and get extra 5,000 off for this speaker. So the net effective cost will be 1,05,000 with cash on delivery. The bass on this speaker was truly amazing. Vocal, instrumental, and everything was so good. It's unbeatable. Marshall has maintained its signature sound. So yeah, this was it about Marshall Bromley 750. If you have any questions, please leave them in the comments and I'll be happy to help you out.